Hello, friends. Welcome to New Radio. हेलो बच्चों, आज हम लोग लेके आए हैं 10th स्टैंडर्ड का न्यू वीडियो, जो कि बेस होगा इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. एज वी नो वेरी वेल दैट इज करंट. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू नो व्हाट इज मीन बाय करंट एंड व्हाट इज मीन बाय इलेक्ट्रिसिटी. We always might been get confused कि current and electricity are both are the same phenomenon. But for your kind information, this current and electricity are exactly different than each other. Current is different than that of electricity and electricity is different than that of current. We always said कि current went, electricity went, power cut. It's not like that. The three concepts are eventually look like a same, singular one, but they are exactly opposite from each other. They are exactly different than what they are existing. First of all, we know very well current. Current, in previous lecture, had you might been heard or you have seen on my channel too, I'll give the link in the description box. First of all, it is the basic question for you, if you are able to find it out. So you just tell me the answer. I'll ask you one question. Dekhiye, video ke shuruaat mein, ki current aur electricity kya ek hai? Kya different hai? If it dono same hi hai? Haan? Aapko ye batana hai mujhe ki current aur electricity kya different hai? और अगर डिफरेंट है तो उनमें क्या डिफरेंस है, करंट में और इलेक्ट्रिसिटी में क्या डिफरेंस है. यूजुअली तो हम लोग बहुत ज़्यादा बोलते रहते हैं कि आज करंट गया आज इलेक्ट्रिसिटी गई, आज करंट गया आज इलेक्ट्रिसिटी गई. तो बोलते वक्त तो हम लोगों को एक ही लगता है, लेकिन इन दोनों में क्या डिफरेंस है ये आपको मुझे बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में. हाँ, ज़रूर बताइएगा. और वीडियो के लास्ट में तो मैं आपको इसका आंसर दे दूंगा, लेकिन फिर भी अगर आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर बता दीजिए. नेक्स्ट, इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. वी नो वेरी वेल इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिसिटी. बेसिकली वी आर जस्ट सीन दिस थिंग्स आर ऑलवेज लेट टुगेदर अराउंड दिस वर्ड ओनली, दैट इज इलेक्ट्रिक करंट और इलेक्ट्रिसिटी. वॉट इज मीन बाई इलेक्ट्रिसिटी? इलेक्ट्रिसिटी इज नथिंग बट द कंबाइंड फेनोमेनन ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज एंड फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन. इलेक्ट्रॉन्स आर फ्लो फ्रॉम नेगेटिव टर्मिनल टू पॉजिटिव टर्मिनल and charge flows from positive terminal to negative terminal, vice versa. And electricity always flow opposite side to the flow of electron. Okay, you might been get the idea, but still question is there. Okay, electricity. So in that electricity phenomenon, we have to study about the electricity and its property. You know, revolutionary changes are came. Had you ever seen that now lockdown, you are always, means a students especially, those students who are preparing for their examination, they have stay at their home only. Had you ever seen that in 1720, same thing will be repeated? Means after 100 years, had you ever seen, or if you have searched on the net, so you might been find out all these things. After every 100 years, some problems are there, some issues are there. But at that time, technology not that much developed. Nowadays technology is so developed. Nowadays what exactly happened in 1720, 1820, 1920 and 2020, you have get each and every information from the Google. What you have to do, you have to just took your mobile, type the keywords and you just search it, so you'll get the thousands of pages. Wikipedia is there. With the help of that, you'll get all the information with you. You'll get everything on the net, everything. Had you ever thought कि एक टाइम ऐसा आएगा कि हम लोग स्कूल में बोलते कि मोबाइल्स आर नॉट अलाउड, बट नाउ बिकॉज ऑफ दैट ओनली यू आर स्टडिंग, बिकॉज ऑफ मोबाइल ओनली वी आर स्टडिंग. सो दिस इज ऑल्सो मीन्स वन टाइप ऑफ सर्कमटेंसेज विच वी हैव सीन. यू नो दिस थिंग्स आर ऑलवेज लेट टूगेदर बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. रिवोल्यूशनरी चेंजेस, आपको लगता है कि मेरे कंप्यूटर की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा नॉलेज मिला, कंप्यूटर ने मुझे ये किया, कंप्यूटर ने मुझे वो किया, सैटेलाइट ने ये भेजा वो भेजा, सब कुछ किया, ओके नो प्रॉब्लम. बट इन सबके पीछे कौन है? तो इलेक्ट्रिसिटी है. बताइए, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, देर इज नो इलेक्ट्रिसिटी, हाउ विल यू रन द कंप्यूटर, हाउ विल यू रन द लैपटॉप्स? विच मीन्स रिवोल्यूशनरी चेंजेस आर ऑकर, रिवोल्यूशनरी चेंजेस हैव डन बिकॉज ऑफ दिस थिंग ओनली, इलेक्ट्रिसिटी ओनली. एंड दिस आर नथिंग बट द बेसिक इफेक्ट. These are the master's effects too. These are the basic effects too. ये basic effect भी है और master's effect भी है. Revolutionary changes हम लोग देखते हैं because of electricity. आज तो हम लोग 5 मिनट electricity के बगैर नहीं रह पाते. क्या आपने कभी सोचा होगा कि electricity के अंदर कितने ज़्यादा इफेक्ट होते हैं, exactly क्या क्या काम होता है? इस स्टैंडर्ड के हिसाब से अगर देखें तो हम लोगों को, अगर हम लोग टोटल करंट के बारे में पढ़ते हैं तो आपको इस स्टैंडर्ड में नियर अबाउट सिर्फ और सिर्फ 10% ही मिलता होगा, शायद माइट बीन लेस देन दैट. आई तो प्रॉमिस के लेस देन दैट 10% इन योर सिलेबस दे हैव इंक्लूड. देर वॉज अ वास्ट ह्यूज स्कोप इन द इलेक्ट्रिसिटी यू विल गेट. सो इन दैट इलेक्ट्रिसिटी वी हैव टू सी द इफेक्ट्स.
the basic point is we have to study the effect of electricity. What are the effect? Revolutionary change, this is one type of effect. Had you ever stand in front of the light, you might been feel sweaty, you might been feel warm, there is hot, only hotness is there. This is also one type of effect. You know, have you start the fan, so you will get the cool air, that is also one type of effect. Cooling, one type of effect. Heating, one type of effect. Purification, one type of effect. Several effects are there, but in that only we have to study the basic one. Today we are going to discuss about effect of electric current, and in that electricity point, which I have earlier explained, I'll send you the link in the description box. You might been go and search over there. Second, today we are going to discuss about that is nothing but the energy transfer. Energy transfer. What is meant by energy transfer? Energy transfer is nothing but the transfer of energy from one point towards another point. Have you ever seen that electricity is not generated to our home? It will be generated in the power plant, thermal power plant, thereby electricity generated, and from there it will be transmitted towards the 32 kV kilowatt mega station, power station. From there the frequency of 32 kV is decreases or reduces to 240 to 260 volt, and it will be transmitted to our home, which will be will get at our home, that is approximately 220 to 240, hardly max. In the industrial area, they will get the electricity more than that, near about 1200 volt to 1400 volt. In electrical trains, traction motors are there. Bacho, hum log is topic mein, electricity mein, DC motor ke baare mein aur AC motor ke baare mein padhne wale. Lekin iske saath mein aur ek concept iske andar include karunga, wo hoga traction motor ka. कि एसी डीसी में क्या फ़र्क होता है वो तो हम लोग समझ ही लेते हैं. ट्रैक्शन मोटर एग्जैक्टली क्या होती है, अगर आपको मालूम है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ट्रैक्शन मोटर होती क्या है और कहाँ पे यूज़ होती है. मैं इसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा. अब चलते हैं हम लोग पॉइंट की तरफ. दैट इज़ 240 वोल्ट, 220 वोल्ट टू 240 वोल्ट रेगुलर हाउस सप्लाई, 1200 वोल्ट टू 1400 वोल्ट that is for industrial purpose, small scale industries, not large scale industries. For large scale industry it is also increases, and for the Indian Railways it might been 21,000 kilovolt KV, 21,000 KV kilovolt. Okay, that much of electricity they require to move the locomotive. Okay, operation locomotive. So here we see that is we are our plant, power plant is here and we are staying over here. So from that power plant to our home, it will be not transferred with the Wi-Fi signals, like Wi-Fi signals we get, no, in our home only mobile should be, we have to just switch on the mobile phone and get the all the circumstances over here. No, it's not like that. We'll have the cables, with the help of that cable it will be transferred from power station to our home, and because of that transfer it lost some energy, that is nothing but the resistivity of material. That earlier I have explained. I'll send you the link of this video in the description box once again. Next, so energy transfer, with the transfer of energy, because of resistivity, as I told you, because of resistivity heat generated. So today we are going to see the heat equation of heat. Equation of heat, nothing but the energy transfer. Because of energy transfer, energy transfer means what? Transfer of energy, any kind of energy. Here we are only seeing the electricity. The transfer of electricity from one point towards another point is known as electric transfer or energy transfer. Because of that energy transfer, heat is generated. Heat is generated, and this generated heat is, we have to study the equation of heat now. Equation of heat. Now what is the equation of heat? See, for that we know very well, electricity is nothing but the one type of power. Electricity is nothing but the one type of power, and power is equal to energy per unit time. Power is nothing but the energy per unit time, as we have studied in 9th class, chapter number 3, current and electricity. In that we have studied this, power is equal to energy divided by time. I'll make the video on it also, and you might been seen over there. See, power is equal to energy per unit time. Energy. आपको तो मालूम है, इसको बना देते हैं हम लोग equation first. हाँ, आपको तो एक बात मालूम है, energy क्या होता है? Energy is nothing but the work done, और capacity to do work. Capacity to do work is known as energy. So energy is nothing but the work. And work क्या होता है? Force into displacement. Work is equal to क्या होता है? Force into displacement. देखो, अब यहाँ पे बात चल रही है electricity की.
तो इलेक्ट्रिसिटी में फोर्स कौन क्या कौन जनरेट करता है? तो अपने को ऑब्वियसली मालूम है इलेक्ट्रिसिटी में फोर्स कौन जनरेट करता है, तो पोटेंशियल डिफरेंस। इलेक्ट्रिसिटी में कौन फोर्स का जनरेट करता है? पोटेंशियल डिफरेंस। आपके टेक्स्ट बुक में बेस को ए बी लिया है। ए बी मीन्स व्हाट? फ्रॉम टर्मिनल ए टू टर्मिनल बी, वी ए बी। मैं यहाँ पे डायग्राम निकाल के दिखाता हूँ आपको। ये हमने लिया एक रेजिस्टर, दैट वन रेजिस्टर वी हैव टुक ओवर हियर। ऑन द अदर साइड विल प्लेस वन बैटरी विद द की एंड दे वर बी जनरेटेड, देर इज अ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज, नेगेटिव टर्मिनल पॉजिटिव टर्मिनल, इलेक्ट्रिसिटी फ्लोज फ्रॉम टर्मिनल ए टू टर्मिनल बी। सो वी ए बी इज नथिंग बट द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ए बी। एंड इसको मेजर करने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या लगाते हैं? वोल्ट मीटर लगाते हैं, बराबर ना? द पोटेंशियल डिफरेंस इज मेजर विद द हेल्प ऑफ वोल्ट मीटर, एंड रेजिस्टेंस इज द डिफरेंस बिटवीन पोटेंशियल टू टर्मिनल्स इज ऑल्सो मेजर विद द हेल्प ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस, दैट इज वोल्ट मीटर। तो हमने यहाँ पे वोल्ट मीटर लगाया है पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए। अब एनर्जी क्या है? एनर्जी में फोर्स किसने जनरेट करी? वह पोटेंशियल डिफरेंस ने। ऑब्वियसली फोर्स कौन जनरेट करना है इस सर्किट में? तो इस सर्किट में फोर्स को जनरेट किया है इस बैटरी ने, सो दैट्स व्हाट मैंने फोर्स की जगह पे ले लिया वी ए बी। डिस्प्लेसमेंट, अब यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट किसका हो रहा है? तो ऑब्वियसली वी नो वेरी वेल यहाँ पे किसी और चीज़ का नहीं, तो चार्ज का डिफरेंस डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, दैट इज क्यू। किसका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है? चार्ज का। सो व्हाट वी गेट द इक्वेशन? ई इज इक्वल टू वी ए बी इंटू क्यू, मेक इट इक्वेशन सेकेंड, विल मेक दिस इक्वेशन सेकेंड। एंड नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू, दैट विल पुट द वैल्यू, पुट वैल्यू ऑफ इक्वेशन सेकेंड इन फर्स्ट। वी गेट व्हाट वी गेट ओवर हियर, सी दिस, पावर इज इक्वल टू वर्क की जगह पे क्या लगाएंगे? वी ए बी इंटू क्यू डिवाइडेड बाय T को T as it is, okay? In that also we can substitute the value VAB into Q by T. मैं इसको अलग format में लिख रहा हूँ, Q by T. Q means charge, T means time. Charge per unit time is known as current. Q by T क्या होता है? Q by T is equal to क्या होता है? Current, which is equal, I से indicate करते हैं हम लोग. So यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं? Power is equal to VAB into I. VAB into I. That is, power is nothing but the volt into current, voltage into current. I'll erase this side. You just write down this all concept in your diary too. Next, अब यहाँ पे आया VAB. V माने क्या? Potential difference. I माने क्या? Current. P माने क्या? Power. Next, potential difference के across हम लोगों को एक और चीज़ मालूम है, that is known as Ohm's law. मैंने आपको ओहम्स लॉ बताया भी है, मैंने इसकी ट्रिक भी बताने वाली है कि इडली वड़ा खाते रसम के साथ, क्या बोला था मैंने इसका ट्रिक? इडली वड़ा खाते, ये प्लेट, खाने की प्लेट, खाते रसम के साथ, आई इज इक्वल टू वी बाय आर, आई इज इक्वल टू वी बाय आर। नेक्स्ट हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे, इस वी को निकालने के लिए आई आर को इधर भेज देते, तो अपने को क्या मिलेगा? वी इज इक्वल टू आई इंटू आर। ये हो गया हमारा वी ए बी, क्योंकि यहाँ पे बेस को वी ए बी है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे बेस पे ई ए बी वी ए बी लिख दिया। अब मैं क्या करता हूँ, इस इक्वेशन को, ये वी ए बी का जो वैल्यू है, इसको बना देते हैं हम लोग इक्वेशन फोर, कंपेयर करते हैं, पुट वैल्यू ऑफ इक्वेशन फोर इन थ्री, वी गेट व्हाट वी गेट ओवर हियर, सी, पावर को पावर का पी एज इट इज इक्वल टू एज इट इज, वी की जगह पे क्या लिखेंगे अभी हम लोग? आई आर, I into R into ये I को I as it is. So अपने को क्या मिल गया? Power is equal to I square into R. Power is equal to क्या मिल गया हम लोगों को? I square into R. Okay? Next. अब इसके बाद में हम लोग क्या कर सकते, देखो, that is power का equation हम लोगों को मिल गया, that is power is equal to I square into R. Next, I की जगह पे भी हम लोग value रख सकते हैं, I का value क्या है? I is equal to V by R. तो R से R कैंसिल हो जाएगा, तो पावर का अगेन एक नया इक्वेशन बन जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पावर के इक्वेशन को हमने बना लिया, पावर इज इक्वल टू आई स्क्वायर इंटू आर आ गया। अभी अपने को हीट का निकालने का है, हीट क्या होता है? हीट का इक्वेशन है, ये हो गया पावर का इक्वेशन, हीट इज इक्वल टू पावर इंटू टाइम। हीट क्या होती है? हीट इज इक्वल टू पावर इंटू टाइम। पावर की जगह पे पावर का इक्वेशन लिख देते हैं, तो क्या मिलेगा अपने को? हीट इज इक्वल टू पावर की जगह पे ये इक्वेशन का वैल्यू, आई स्क्वायर इंटू आर इंटू टी, बराबर बच्चों? आई स्क्वायर आर टी, हीट का इक्वेशन क्या मिल गया आपको? आई स्क्वायर आर टी, आई स्क्वायर आर टी। ओके, नेक्स्ट आई इरेज दिस साइड, अगर आपने नहीं लिखा है तो वीडियो पॉज करिए, पीछे लीजिए और ये इक्वेशंस को लिख लीजिए, ठीक है? नेक्स्ट,
हीट क्या मिला, हीट का इक्वेशन क्या मिला बच्चों मुझे, एच इज इक्वल टू आई स्क्वायर इंटू आर टी. मेक इट इक्वेशन फर्स्ट, स्टार करके बनाइए इसको, स्टार बना दीजिए फर्स्ट स्टार. सेकेंड वाला ये इक्वेशन भी बन सकता है, एच इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर टी, मैंने एज इट इज लिख दिया. आई इज इक्वल टू वी बाय आर, तो आई का स्क्वायर किया तो वी का भी स्क्वायर, आर का भी स्क्वायर, बराबर. रख दीजिए यहाँ पे वैल्यू, एच इज इक्वल टू वी स्क्वायर आर इंटू टी डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर. आर से आर स्क्वायर कट गया, एच इज इक्वल टू वी स्क्वायर इंटू टी बाय आर, बराबर. वी स्क्वायर इज इक्वल टू टी बाय आर, ये हो गया आपका सेकेंड इक्वेशन. अब इसको हम लोग यूज़ कैसे करेंगे, देखो अगर न्यूमेरिकल में आपको करंट रेजिस्टेंस टाइम दिया है तो हीट निकाल सकते हो, अगर आपको इक्वेशन में वो पोटेंशियल डिफरेंस टाइम और रेजिस्टेंस दिया है न्यूमेरिकल में तो भी आप इसको निकाल सकते हो. तो हम लोग एक काम करते हैं, इस इक्वेशन के बेसिस पे हम लोग एक न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं. सो यू जस्ट राइट डाउन द न्यूमेरिकल, बिफोर दैट विल टेक वन यूनिट. यूनिट फॉर दिस वी हैव टू टुक द यूनिट ऑफ हीट, ये मैं यहाँ पर आपको इरेज कर देता हूँ मैं, ठीक है. अभी हम लोग देखेंगे यूनिट ऑफ पावर. पावर क्या है, पावर इज नथिंग बट द पावर इज इक्वल टू वोल्ट इंटू करंट. वोल्ट इंटू करंट, वोल्ट का यूनिट क्या है, वन वोल्ट इंटू वन एम्प. एम्प मीन्स व्हाट, एम्पियर. वोल्टेज इंटू एम्पियर. वोल्टेज को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, जूल पर कूलम्ब लिख सकते हैं. वर्क क्या होता है, फ्लो ऑफ चार्ज पर यूनिट, सॉरी वर्क डन डिवाइडेड बाय यूनिट चार्ज. सो दैट्स व्हाट हम लोग यहाँ पे वोल्ट की जगह पे वन जूल, वन जे अपॉन वन सी. एंड एम्पियर क्या होता है, वन जूल पर वन कूलम वन सेकेंड, तो वन सी डिवाइडेड बाय वन टी, बराबर. बिकॉज वोल्टेज क्या होता है, वर्क डिवाइडेड बाय चार्ज. एंड करंट क्या होता है, चार्ज डिवाइडेड बाय टाइम. वही मैंने लिख दिया यहाँ पे, हुआ जूल पर कूलम और ये हुआ कूलम पर सेकेंड. वन कूलम गेट कैंसिल, अपने को आंसर मिल गया वन जूल पर वन सेकेंड. यही क्या हो गया, वन जूल पर सेकेंड. इसको ही हम लोग जूल पर सेकेंड को ही क्या लिखते हैं, वैट. सो एसआई यूनिट पावर इज वैट. और अगर थाउजेंड, अब ये वैट तो बहुत छोटा यूनिट है तो इसके लिए हम लोग बड़ा यूनिट यूज़ करते हैं. 1000 वैट इज इक्वल टू 1 किलो वैट, ये उसका सेकेंड वाला यूनिट बन जाता है. मतलब सेकेंड एक सिर्फ वैल्यू को हमने चेंज करके यहाँ पे लिया है बस, बाकी और कुछ नहीं है, बस हमने यहाँ पे सिर्फ वैल्यू को चेंज कर दिया, ठीक है बच्चों. आई थिंक यू विल गेट ऑल दिस इन्फॉर्मेशन. इफ यू हैव अ डाउट सो यू कैन आस्क मी इन द कमेंट बॉक्स विच इज गिवन बिलो. नेक्स्ट, अभी हम लोग देखेंगे इसके बेस एक न्यूमेरिकल, और इसके एक स्पेशली इसका न्यूमेरिकल का वीडियो बनेगा जो मैं आपको बाद में पोस्ट करता हूँ. अभी देखते हैं हम लोग एक न्यूमेरिकल जो कि होगा इसके बेस, मतलब ये वाले फॉर्मूला के बेस. राइट डाउन द न्यूमेरिकल. लाइट बल्ब कैरी द वोल्टेज ऑफ 120 वोल्ट फॉर 60 सेकेंड हैविंग रेजिस्टेंस ऑफ लेते हैं हम लोग 2 ओहम. कैलकुलेट हीट प्रोड्यूस बाय लाइट बल्ब. ओके बच्चों, मैंने क्या किया, मैंने बहुत सिंपल सा लिया है, मैं इसके ऊपर एक स्पेशली वीडियो बना के सिर्फ न्यूमेरिकल्स का एक वीडियो बना के मैं जल्दी पोस्ट करूँगा. उसके लिए आप एक काम करिए, सब्सक्राइबर बटन जो है वहाँ पे उसको टर्न कीजिए, बेल आइकन भी दबाइए, तो आपको मेरे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, ठीक है. लाइट बल्ब कैरी द वोल्टेज ऑफ 120 वोल्ट फॉर 60 सेकेंड हैविंग अ रेजिस्टेंस ऑफ 2 ओहम. कैलकुलेट द हीट प्रोड्यूस बाय द लाइट बल्ब. कैलकुलेट हीट प्रोड्यूस बाय द लाइट बल्ब. गिवन क्या क्या है, वोल्टेज दिया है 120 वोल्ट, टाइम दिया है, टाइम पीरियड 60 सेकेंड्स का है. नेक्स्ट दिया है उसने रेजिस्टेंस, आर इज इक्वल टू दिया है 2 ओहम. ओके बच्चों, नेक्स्ट अभी अपने को निकालना क्या है, हीट. हीट इज इक्वल टू क्वेश्चन मार्क.
अगर हमने देखा है तो हीट का एक इक्वेशन अपने को मिला था, हीट इज इक्वल टू वी स्क्वायर इंटू टी बाय आर। वी स्क्वायर एच इज इक्वल टू क्या आया था, वी स्क्वायर इंटू टी बाय आर, ये हमारा एक इक्वेशन आ गया था। अगर हम लोग यहाँ पे करते तो देखो अपने को क्या मिल जाएगा, 120, मैंने सिर्फ वैल्यू पुट अप कर देनी है, 120 इंटू टी, टी की जगह पे क्या करेंगे हम लोग, टी का वैल्यू रख देंगे जो कि है 60 डिवाइडेड बाय 2। ओके, मैंने कुछ नहीं किया है, मैंने बस क्या किया है, जो भी मेरा गिवन था मैंने बस गिवन में क्या किया है, वैल्यू को पुट कर दिया है। एंड जैसे ही मतलब वैल्यू पुट करी है, मैंने सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन करना है, एंड कैलकुलेशन करके मुझे इसका आंसर मिल जाएगा। इसके लिए मेरे पास दो अलग अलग टेक्निक है, मैं दो टेक्निक से आपको बता देता हूँ। सबसे पहला वाला टेक्निक ये है कि 230, सिंपल कुछ नहीं किया मैंने, सिर्फ क्या कर लिया, 120 into 30। ओके, नेक्स्ट, तो अभी मैं क्या करूँगा, 120 into 120 into 30 कितना होता है, 14400, 12 12 144 00, मतलब 14400 into 30। नेक्स्ट, अगर हम लोग इसको into 30 करते हैं तो अपने को क्या मिलेगा, दैट इज़ अगर मतलब टोटल जो गिवन वैल्यू है उसको हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, 30 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ऐसे टाइम पे हम लोग ये दो जीरो को अलग से भी निकाल सकते हैं, 30 के साथ वाला जीरो को अलग निकाल के हम लोग कैलकुलेशन कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको ईजी कैलकुलेशन चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, इसको सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर लीजिए, 144 into 3 बिकम्स 4,32,000। ओके, ये हुआ वैट, क्या आया ये, सॉरी ये क्या आया, हीट, ये क्या आ गई, हीट। हीट का यूनिट क्या होगा, हीट का जो हीट इज़ नथिंग बट द फॉर्म ऑफ एनर्जी, दैट्स व्हाट हम लोग यहाँ पे क्या लगाएंगे, हीट का यूनिट जूल। अगर हम लोग इसको कन्वर्ट करते तो वो मिलेगा 1320 किलो जूल। हीट इज इक्वल टू क्या आया, 432 किलो जूल। ये है हमारा सबसे बेसिक एंड सबसे ईजिएस्ट वाला न्यूमेरिकल। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो आप। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट। इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग टू दिस चैप्टर और एनी चैप्टर, यू जस्ट आस्क इन द कमेंट बॉक्स विच इज़ गिवन बिलो। डेफिनेटली यू हैव टू आस्क मी, ओके स्टूडेंट्स, यू आस्क मी इन द कमेंट बॉक्स विच इज़ गिवन बिलो। मैं जैसे भी टाइम मिलता आपको डेफिनेटली इसका रिप्लाई करूँगा। एंड लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, डोंट फॉरगेट इट। थैंक यू।